हमारे क्रिकेटर्स छींक मार देते हैं, चार चैनल्स पे न्यूज आ जाती है, ठीक है। चैंपियन में जो बैडमिंटन के हमारे लास्ट ईयर, वो उनको बुखार हो गया, वो नहीं खेल पाए, वो किसी को पता ही नहीं चला, ठीक है, किसी को पता चला। तो ये बड़ा यतीमों वाला सलूक तमाम स्पोर्ट्स के साथ करते हैं हम लोग, खुद करते हैं, मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबकी। अच्छा, उसमें कभी होता है फीलिंग कि यार ये क्या क्या कर दिया मैंने, क्रिकेट ही खेल लेती। आपने जोश में शायद क्रॉस कोर्ट स्मैश मार दिया था फोन पे। Like at one point I was 180 and I was cracking into 150 in women's singles, but yeah. I could not play that tournament because mere paas funds khatam ho chuke the. This was Hello and welcome to a very special episode of Baatshaat. Today we are not covering cricket. We are going to Pakistan to bring you a very special player of badminton. None other than Palwasha Bashir, 7 times former national champion, current doubles champion, 2 times South Asian Games bronze medalist for Pakistan. She has represented Pakistan in many, many tournaments internationally and globally. I'm going to not waste any further time. I'll bring her on in a few seconds. But before I do that, make sure you are sending your comments in, liking the video and subscribing. We'll be right back. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. How are you? Good, alhamdulillah. Welcome, Palwasha ji, to Baatshaat. It's such an honor to have you on our show. Main shuru karta hu foran hamare viewers ke liye thodi history. Badminton kyun? Aap cricket loving country mein aap hain. Karachi mein itni cricket hoti hai, where you are. Badminton kis tarah pick kiya aap? Actually, this is a very ironic question because shuru se, you know, main bahut ek tomboy thi. I have two elder brothers and I'm the only sister. So, maine cricket bahut kheli hui hai. I have played street cricket a lot. Gali mein hi maine bahut zyada tape ball wali, bilkul. Bahut koi matlab mere ghar ke bahar ek there was this colony sort of a place, you know, a colony hoti thi jidhar bahut sare bacche hote the and sab jo hai bahut cricket khelte the and every evening jo hai क्रिकेट का सेशन होता था एंड आई यूज्ड टू प्ले रियली रियली गुड एक्चुअली आई मीन अल्हम्दुलिल्लाह या मेरी क्रिकेट बहुत अच्छी थी और मुझे बहुत ज्यादा शौक भी था मैंने बहुत पहले ट्रायल्स भी दिए थे क्रिकेट में एक्चुअली काफी टाइम हो गया परसू किया था आपने जी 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 मैं परसू करना चाहती थी लेकिन ये था कि आई इवन ऑलमोस्ट गॉट सिलेक्टेड एंड यू नो उस वक्त कुछ टूर्नामेंट हो रहा था एंड दे सेड कि यू नो आई शुड प्ले देयर क्या कहते हैं दे वर रियली कीन एट दैट टाइम बट यू नो वी टुक द मेंबरशिप ऑफ क्रिकेट क्लब माय फादर टुक द मेंबरशिप ऑफ क्रिकेट क्लब एट दैट टाइम एंड माय पेरेंट्स वर रियली वांटिंग मी टू स्टार्ट एन इंडोर गेम दे वर वेरी इनसिक्योर अबाउट मी गोइंग इनटू क्रिकेट एंड काफी हां तो काफी ज्यादा इनसिक्योरिटी थी आई डोंट नो एज फार एज क्रिकेट वाज कंसर्न्ड एंड दे वांटेड कि मैं कोई इंडोर स्पोर्ट चुनूं And she used to, my mother used to come along at Cricket Club and I just started badminton. And along with cricket, jab main gali mein khelti thi, main badminton bhi khel rahi hoti thi. To thoda sa mujhe uska bhi ek knack hota tha ki bhai mujhe thodi bahut aati hai. Aista aista obviously cricket se main hatti chali gayi because daily I used to go to the club and I used to take coaching of badminton. Uske baad ye hua ki jab My parents were really supportive. My brothers, I mean, they used to get me all sorts of rackets. Ke ye isse khelo, isse khelo, isse khelo. So, hua ye ke maine jab apni training shuru ki, matlab shaukiya hi khelti thi. Aisa nahi ki maine koi as a career path us waqt choose kiya tha. Lekin ji bilkul nahi socha tha. Lekin us waqt wahan pe jo mere coaches the. तो उन्होंने कहा कि सिंध की तरफ से तुम नेशनल चैंपियनशिप हो रही है लाहौर में तो सिंध की तरफ से तुम जाओ और खेलो यू नो इट्स गोना बी अ गुड एक्सपोजर फॉर यू एंड व्हाई डोंट यू जस्ट वो देखो वहां पे क्या होता है प्लेयर्स को देखो दैट विल मोटिवेट यू मोर एंड फिर तुम्हें पता चलेगा वेयर यू आर स्टैंडिंग बिकॉज़ यू जस्ट अ बिगिनर राइट नाउ लेकिन थोड़ी सी मोटिवेट हो जाओगी कौन से साल की बात है ये था
बड़ी लेट इंटरव्यू एक तरीके से. बिल्कुल एक आई वाज अ जूनियर एट दैट टाइम एंड आई वाज लाइक ओके लेट्स जस्ट यू नो आई शुड गो टू सिंह की तरफ से. मैं पहले ट्रायल्स दिए मैंने सिंह की तरफ से एंड आई गॉट सेलेक्टेड एंड आई वाज सो हैप्पी एट दैट टाइम कि चलो आई एम रिप्रेजेंटिंग सिंह. तो मैं वहां पर मैं लाहौर गई तो माय पेरेंट्स वर रियली वरीड क्योंकि पहला टूर मेरा था और मैं बाय ट्रेन सफर कर रही थी. सो यू नो हाउ पेरेंट्स आर दैट यू नो दे सो डरे हुए होते हैं. तो जो भी लोग मेरे साथ जा रहे थे उस वक्त तो यू नो दे रियली कंफर्टेड माय मदर दैट यू नो वी टेक केयर ऑफ हर डोंट वरी शी इज लाइक अ लिटिल सिस्टर ब्ला ब्ला ब्ला. सो आई वेंट टू लाहौर एंड वहां पे ऐसा हुआ कि मैंने सिंगल्स भी खेला डबल्स भी खेला. मिक्स डबल्स में मैं फाइनल में पहुंच गई थी. मिक्स डबल्स का पहला डेब्यू था एंड आई वन द मिक्स डबल्स. आई बिकेम द मिक्स डबल्स नेशनल चैंपियन. सो दैट वाज लाइक अ शॉक यू नो बिकॉज आई वाज सो हैप्पी दैट यू नो आई हैव बिकम अ नेशनल चैंपियन. पूरे पाकिस्तान में मैं मिक्स डबल्स जीत चुकी हूँ. सो आई वाज प्रीटी हैप्पी. एंड उस टाइम पे उन टाइम पे जब मैं जूनियर इन माय जूनियर इयर्स आई यूज्ड टू प्ले अ लॉट ऑफ डबल्स एंड मिक्स डबल्स लाइक यू नो फॉर फन. तो आई वाज रियली गुड एट डबल्स एंड मिक्स डबल्स इवेंट्स. तो आई वॉन दैट एंड व्हेन आई केम बैक होम विद द ट्रॉफी सो माय पेरेंट्स वर रियली हैप्पी एंड माय फादर हैज बीन माय स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट सिस्टम. एंड काफी मुझे शाबाशी मिली अपने पेरेंट्स से दैट यू नो दिस वाज द फर्स्ट टाइम. सो दैट was the time jisse mujhe bahut zyada boost kiya that I can play and I can actually be at the top as well. Aur bahut sare players ko maine us waqt idealize kiya, unki game dekhi. To it was a motto. I was really motivated at that time. So yeah, that's how badminton cricket thoda sa piche hat gaya tha. अच्छा क्रिकेट में मैं पहले बैडमिंटन की तरफ वापस आता हूँ. ये क्रिकेट का सवाल आपसे. क्रिकेट में आप क्या करती थी? बैटिंग करती थी, बॉलिंग करती थी? मेरी बॉलिंग ज्यादा अच्छी है. अच्छा बॉलिंग ज्यादा अच्छी है, ठीक है. क्योंकि मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि बैटिंग कर करके रिस्टी शॉट्स खेल के फिल्क खेल खेल के बैडमिंटन खेलने का शौक हो गया क्योंकि बैडमिंटन इज ऑल अबाउट रिस्क वर्क राइट. माय बॉलिंग इज रियली गुड एंड बैटिंग एक्चुअली आई एम अ लिटिल इंपेशेंट. सो आई वुडंट कंसीडर माय सेल्फ अ गुड बैट्समैन यू नो बट बॉलिंग यस आई लाइक आई प्रेफर. अच्छा आपका मैंने PSL का देखा था वो शो अहमद शहजाद के साथ चैलेंज. आपको बॉलिंग करानी चाहिए थी अहमद शहजाद को. पिंग पोंग बॉलिंग करने की बजाय बॉलिंग करनी चाहिए थी. आपने बताया कि आपका डबल्स का यू नो स्टार्ट रैक्स टू रिच स्टोरी हो गई कि भाई एक तरफ तो खेलना शुरू ही किया है फिर एकदम से कहा चलो चले आओ तुम्हारा एक्सपीरियंस होगा. और माशाल्लाह वो ट्रायल में पहले तो सिलेक्ट होना बहुत बड़ी बात होती है. मुझे पता है कितना प्लेयर्स आता है, ठीक है. फिर उसके बाद वहां से आप नेशनल चैंपियन फाइनल्स तक पहुंच के नेशनल चैंपियन मिक्स डबल्स का बन जाना. तो जो डबल्स का गेम था आपने कहा कि मुझे आदत थी, तो क्या आपको कोर्ट पोजीशनिंग अच्छी थी आपकी क्योंकि नए लोगों के साथ आप खेल रही थी क्योंकि डबल्स का पार्टनर की आपकी अंडरस्टैंडिंग बड़ी जरूरी होती है, ऐसे ही आप जीत नहीं सकते कभी, क्या रीजन था? जी जी थ्रू आउट मतलब शुरू से ही आई हैव बीन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी स्ट्रेंथ कह सकती हूं दैट आई एम अ गुड अटैकर. अच्छा सो या आई एम अ गुड अटैकर. And I like attacking, like I like smashing more. I like being on the dominating position rather than being defensive, you know. So that has been a plus point in when I'm playing doubles at that time. Jab main my shuru ke jitne bhi court time tha, so I was like, you know, mujhe piche se bhi center court se piche bhi aati hai shuttle, I would want to attack it. So that was like a plus point for me at that time and I tried to cash it jitna main kar sakti thi. So with all the vigor and with all the zeal in me, you know, I think that led to my success. Acha jo jo log hamare se jude hue hain aur ye dekh rahe hain wo main batata chalu Palvasha ji jo smash aur inki rackets bhi bahut zabardast hai. Main ke jo videos YouTube pe bhi hain, she always goes to the back, stretches as far as she can and smashes. Kitne maine game dekhe hain where she wins points like that. तो इट्स इनक्रेडिबल टू वॉच दैट एंड फॉलो दैट. अब मैं आता हूँ आपके वापस जर्नी की तरफ, ठीक है. आपने कहा मैं नेशनल बड़ा इनक्रेडिबल फीलिंग होगी आउट वापस जाते हुए तो बड़ी एक्साइटेड फीलिंग है मैं आई एम गोइंग टू रिप्रेजेंट सिंध. अब वापस जाते हैं नाउ यू आर चैंपियन.
तो वो कैसे रिसेप्शन था घर में वापस जाते हुए, एक तरफ घर वाले भेजना नहीं चाह रहे थे और अब चैंपियन वापस आ रही है, क्या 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 फील हुआ? मुझे ना उस वक्त बिकॉज आई वॉज सो लिटिल, आई मीन मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, एंड मेरे से ज्यादा पेरेंट्स थे उस वक्त, एंड मुझे तो सिर्फ वैसे ही था जैसे कि यू नो एट दैट टाइम आई वाज फीलिंग लाइक जैसे बिकॉज जब हम लोग के मेरे स्कूल के जितने भी स्पोर्ट्स डेज होते थे तो आई यूज्ड टू विन अ गोल्ड मेडल इन द रेस, जो एक रेस होती थी हमारी, आई यूज्ड टू विन अ गोल्ड मेडल, आई यूज्ड टू विन अ गोल्ड मेडल इन द रिले रेस एज वेल, सो जितने भी छोटे छोटे इवेंट्स होते थे आई यूज्ड टू विन, आई वाज ऐसे लगा जैसे कि मैंने कोई बस मेडल जीत कर आ गई, यू नो लाइक it was something like that for me, and my parents were really happy, and jab maine us time ke din it didn't kick in ke pakistan ke level pe upar ja ke jeeta hai, right, slowly started kicking in ke wow pehli debut for me, and I have to continue with this, there is something good about this game and I can do it, so bahut zyada main motivated maine feel kiya, aur uske baad jo hai I started winning a lot of doubles events as well. Women's doubles मैंने काफी मैं जीती गई और मेरी doubles में बहुत ज़्यादा strong performance थी. And then I slowly got into singles because that was what I wanted कि मेरा एक main event हो. बिल्कुल. अच्छा doubles जो champion हो उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है singles में switch करना. जी जी बिल्कुल, बिकॉज डबल्स की स्ट्रेटेजी बिल्कुल डिफरेंट होती है सिंगल्स की, बिल्कुल डिफरेंट होती है डबल्स की, यू नीड टू ट्रेन अलॉट विद योर पार्टनर, एंड डबल्स की ट्रेनिंग भी डिफरेंट होती है एज कम्पेयर टू सिंगल्स, सो एंड देन ऑब्वियसली अ होल न्यू स्ट्रेटेजी एंड अ लिटिल मोर पेशेंस एंड डिफरेंट स्ट्रोक्स आर मोर रिक्वायर्ड इन सिंगल्स एंड डबल्स, सो या एग्जैक्टली जैसे आपका कोर्ट पोजीशन चेंज हो जाती है, कंट्रोल आपको करना पड़ता है, वाइड बहुत हो जाता है आपके लिए, नोबडी इज देयर टू you know fend one off for you. acha ab main aata hu to kya journey, acha national champion ban gayi mixed doubles mein, all of a sudden the world opened to you, like all of a sudden you became a known commodity, pehle ko jante nahi tha, known commodity, to kya reception aaya phir, to kya us waqt phir aapne socha ki now I need to pursue this, it's no longer just a passion, stepping stone for me that I wanted to do something in badminton, I was like you know ab to yahi game hai, you know ab yahi isi mein maine karna hai. Although I was a tennis fan as well, but मैंने टेनिस कभी नहीं खेली. बैडमिंटन में ऐसा एक I don't know एक लगाव हो गया, एक कनेक्शन हो गई बैडमिंटन से, that you know I did not go to any other sport. Although I was very sporty, cricket खेला, throw ball, I was house captain of Lyceum. One like I was like the only female to get 13 certificates in Lyceum convocation. Wow. So, lekin I knew that badminton is something that is going to stay with me. And alhamdulillah, Allah Ta'ala ne, Allah ka bahut shukar hai, ki Allah Ta'ala ne mujhe isme bahut izzat di, bahut nawaza. And aage main badhti chali gayi, and I started focusing more on singles and doubles. And 2009 mein main pehli dafa national champion bani thi in singles and doubles. The women's doubles and also the mixed doubles. Like a family support kitna important tha, kyunki Pakistan badi stereotyping hai, main Kainat Imtiaz ke sath bhi baat kar chuka hu ki bada mushkil hota hai ladkiyon ke liye sports mein aana, ladna padta hai, ya to aap lucky ho jaye kyunki family support ho to log khade hote hain saath, lekin warna badi baatein sunni padti hain rishtedaron se. That's true. That's ye aapka experience raha, aur agar raha to kaun handle karta tha ye baatein? I belong to a half Pathan khandan, you know, so things were not really that easy, but my parents made it very easy by supporting me throughout, you know, by matlab education was primary for me, like I have to continue, I have to get good grades, and also then you know maine jitna khelna hai
whatever, you know, my training and everything. So my family really supported me. In fact, मुझे मलेशिया भी बाहर ट्रेनिंग के लिए भेजा. एंड या सो On their अल्लाह का own? बहुत सॉरी Self-funded था या इट वाज सेल्फ फंड दैट वाज टोटली सेल्फ माशा फंडेड या इस चीज के बहुत खिलाफ थी दैट आई डोंट वांट टू बी अ बर्डन ऑन माय पेरेंट्स एंड आई वांट बिकॉज मेरी जितनी भी सैलरी आती थी उस वक्त तो बहुत कम आती थी लेकिन आई यूज्ड टू सेव एज वेल एंड आल्सो आई कलेक्टेड स्पॉन्सर्स एट दैट टाइम एंड आई रियली I did not want my father ke mujhe help out bhi karein because I was like main apne dam pe karna chahti hu kuch and to be very honest I got two sponsors at that time and that was something very big for me and my parents were also really happy they were willing to help me out at that time as well but I wanted to be independent and you know ki main khud se apne bal pe jo hai wo training ke liye bahar jaun तो खानदान वाले आगे नहीं कहते थे कि यार ये लड़की क्या करती फिर रही है तो कौन फिर अच्छा तो मतलब ऐसा होता था कि हर वक्त बाहर होती है नजर बाहर जा रही है कभी इस्लामाबाद जा रही है एंड अ फ्यू बट या डेफिनेटली द कजिन्स माय कजिन्स हैव बीन रियली सपोर्टिव एंड यू नो दे लाइक चैंपियन अच्छा यू नो सो आई यूज्ड टू गेट आई गेट लाइक स्पेशल ट्रीटमेंट व्हेनेवर आई गो टू माय कजिन्स हाउस बट जो बड़े हैं वो काफी ज्यादा इनसिक्योर भी हो जाते थे एंड बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती भी थी बट माय मदर माय फादर दे माय रॉक बेसिकली सो जब वो आपके साथ होते हैं यू डोंट नीड एनीबडी एल्स यू नो जितने भी लोग आपके ऊपर उंगली उठाएंगे इट डजंट रियली मैटर टू मी आई जस्ट नीड माय पेरेंट्स सपोर्ट एंड दैट्स अबाउट इट प्लेयर की डेवलपमेंट पाकिस्तान में होती है आपकी रैंकिंग बहुत अच्छी बहुत क्विकली इंप्रूव होती चली गई है एंड यू आर वेरी क्लोज टू आई थिंक यू हैव क्रैक 200 right or very yeah. close to international ranking mein acha ek zamane mein main wapas jata hu 70s mein pakistan had a big name in badminton world badminton mein a world level pe bade acche players produce kiye tariq wadud is a name we all know of he was ranked number 2 in 1979 phir 82 mein zubair shaikh unhone he won the french open in 1984 pakistan pakistan bade acche players produce kiye kahan pe decline aaya badminton ka what have you seen from your end कि पीछे चले थे खींच गए अब आप लोगों की मेहनत से पाकिस्तान वापस आ रहा है लेकिन कहाँ डिक्लाइन आया आपके ख्याल बहुत अच्छे स्टेज पर थे डेफिनेटली वी हैव लेजेंड्स लाइक तारिक वदूद सर सर जावेद इकबाल बिग बिग लेजेंड्स यू नो बहुत बड़े नाम है हमारे पास जिन्होंने पाकिस्तान के लिए बहुत मेहनत की है बहुत अच्छे कोचेस भी है हमारे पास पाकिस्तान में जावेद इकबाल हो गए इफ्तार हुसैन हो गए सर नईम हो गए सर नदीम हो गए बहुत सारे ऐसे नाम हैं पाकिस्तान में सर असद हो गए सो बहुत ऐसे नाम हैं जो बैडमिंटन अच्छे कोचेस में शुमार होते हैं जिनका नाम सर लियाकत हो गए लेकिन बैडमिंटन जो है बहुत ज़्यादा इवॉल्व हुई है बहुत ज़्यादा चेंज हुई है ओवर द ईयर्स एक्चुअली वी लैक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर हर जगह बैडमिंटन कोर्ट्स नहीं है हर बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता क्लब्स की मेंबरशिप लेना क्लब की मेंबरशिप आपको भी पता है इन पाकिस्तान बहुत ज्यादा महंगी हो गई है बहुत ज्यादा महंगी है एंड एक ले मैन जिसकी जिसके पास मेरा ख्याल है कुछ इतनी फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग ना हो दे कांट रियली अफोर्ड द मेंबरशिप ऑफ दीस बिग क्लब्स एंड दैट इज अ बिग ड्रॉबैक बैडमिंटन कोर्ट से वहीं पर ही होती है एंड देन इफ आई टॉक अबाउट कराची यस वी डू हैव नेशनल कोचिंग सेंटर एंड वन और टू अदर प्लेसेस बट अगेन वो इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है जो बाहर के मुल्कों में होता है जैसे आप चाइना में लो तो हर दूसरी गली में आपको एक बैडमिंटन कोर्ट नजर आएगा एक बैडमिंटन पूरा 16 कोर्ट्स नजर आएंगे यहाँ पर मैक्सिमम 3 कोर्ट्स होते हैं या 2 कोर्ट्स होते हैं या 1 कोर्ट होता है सो हम लोगों को वो फैसिलिटी एक तो नहीं मिलती प्लेयरों को जहाँ पे वो ट्रेनिंग करने जा सके सेकेंडली बैडमिंटन बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव गेम है एक बहुत एक्सपेंसिव स्पोर्ट है एक शटल कॉक का जो ट्यूब है दैट कॉस्ट अप्रोक्सीमेटली 2200 एक बैडमिंटन का अच्छा रैकेट जो इट कैन गो अप टू फ्रॉम 20,000 या 15,000 टू 45,000 सो दैट्स द कॉस्ट कि शूज की कॉस्ट if you want to play competitive sport basically so these are the costs and jab banda ye dekhta hai jab ek youngster aana chahta hai to wo to yahi bolega I can't afford that wo to definitely us sport mein jayega jisme it's easy it's not ke heavy on your wallet so dusri teesri baat ye thi and
बहुत ज्यादा एडवांसमेंट्स आ गई हैं बाहर मुल्कों में। अगर आप देखें, स्टेमिना बढ़ाने के लिए उनके पास अलग अलग तरीके होंगे, स्ट्रेंथ एंड कंडीशनिंग कोचेस होते हैं उनके, उनके बहुत सारे मतलब अलग अलग चीजों, उनके देखो टीम ऑफ जो जो डॉक्टर्स होते हैं, जो अच्छा फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, दे आर रियली लाइक अपने एक्सपर्टीज रखते हैं वो लोग। एंड यहाँ पे इन चीजों की बहुत ज्यादा कमी है, तो एंड उन्होंने दैट्स मेडिकल व्हाई। साइंस को इंटीग्रेट कर लिया है बैडमिंटन में, आप ये कह रही हैं। एग्जैक्टली एग्जैक्टली एंड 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 डेफिनेटली उस तरीके की ट्रेनिंग जो है, अभी के जो कोचेस हैं, व्हाट मतलब मेरा यही एक सजेशन होता है कि हमारे कोचेस मिक्स्ड विद, मतलब हम लोग अगर बाहर से कोचेस मंगवाएं, जैसे इंडोनेशिया से, चाइना से, जापान से, अगर वहां से कोचेस आए और हमारे कोचेस के साथ टीम अप करें, ताकि इनोवेट कर सकें, ताकि हमारे कोचेस को भी वो नॉलेज आ सके कि अब बैडमिंटन एक बहुत एडवांस गेम हो गई है, एक बहुत स्पीडी गेम हो चुकी है, देर आर टू मेनी चेंजेस दैट आर बीन हैपनिंग। सो आई थिंक कि ये भी होना चाहिए, दिस इज वन ऑफ द रीजंस कि हम लोग बहुत ज्यादा पीछे जा चुके। अच्छा, इतनी अमेजिंग बात आपने मुझे करी है, लेकिन मैं बैठ के ये सोच रहा था कि इतनी इतने इश्यूज होने के बावजूद भी 2010 में साउथ एशियन गेम्स में यू वन पाकिस्तान अ ब्रॉन्ज, वाज अ वेरी प्राउड मोमेंट फॉर पाकिस्तान। फिर यू हैव रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान इन एशियन गेम्स मल्टीपल नंबर ऑफ टाइम्स एंड कम्पीटेड वेल, ठीक है। फिर यू रिपीट द सक्सेस अगेन आई बिलीव इन 2019, फिर आपने साउथ एशियन गेम्स में वो फिर ब्रॉन्ज जीता, और अब आप कम्पीट करें उन टीमों से, उन प्लेयर्स से जिनके पास ये फैसिलिटीज हैं, जहां मेडिकल साइंस हैज बीन इंटीग्रेटेड, वो डेवलप कर रहे हैं, उनको 10 लोगों की सपोर्ट होती है, एक बंदा खेल रहा होता है लेकिन 10 उसके पीछे खेल रहे होते हैं। मुझे ये पाकिस्तान में नजर नहीं आता कि इतना सपोर्ट सिस्टम होता है। तो आपका सपोर्ट सिस्टम ना होने के बावजूद कैसे इन टूर्नामेंट्स में जब आप जाती हैं तो ये सक्सेस कैसे अचीव होती है? व्हाट डू यू गो थ्रू एज अ प्लेयर इस सक्सेस को पाने के लिए? एक्चुअली इट्स क्वाइट टफ, इट्स नॉट इजी ट्राइंग टू कलेक्ट स्पॉन्सर्स। सो एक्चुअली द थिंग इज दैट इट्स नॉट इजी, आई बी वेरी ऑनेस्ट विद यू, बिल्कुल आसान नहीं है, बिकॉज ट्राइंग टू सेट अप अ कैलेंडर सो दैट बिकॉज इन ऑर्डर टू अटेन एन इंटरनेशनल रैंकिंग, इन ऑर्डर टू एक टॉप 100s में आना, या जो भी आप एक रैंकिंग बनाना चाहते हो, यू हैव टू प्ले एटलीस्ट 12 to 13 टूर्नामेंट्स इन अ ईयर, एंड यू हैव टू प्लान इन एडवांस बेसिकली, बिकॉज उनकी एंट्री डेडलाइंस होती है, उनकी लास्ट डेट्स होती है, एंड आप एंड देन अगर आप विड्रॉ करना चाहते हो, सो यू हैव टू अगर आप ड्यू डेट से बाद में विड्रॉ करते हो, पे अ हेवी फाइन ऑल्सो। सो Oh, really? या सो द थिंग इज आई हैव टू कीप दीज थिंग्स इन माइंड जब वेन एवर आई वॉन्ट टू प्ले अ टूर्नामेंट, एंड विड्रॉल का भी मुझे देखना पड़ता है, बिकॉज व्हाट इफ कि मेरे पास स्पॉन्सर्स नहीं होते उस वक्त तक, सो ये मेरे को एक बहुत मुझे एक बहुत ड्रॉबैक होता है कि बट आई एम रियली थैंकफुल जितना मुझे मैग्नस स्पोर्ट्स ने हेल्प आउट किया है, मुझे नदीम उमर साहब ने बहुत सपोर्ट की थी। अच्छा। सो बट इट्स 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 रियली नॉट इजी ट्राइंग टू के एक मैनेज करना कि नहीं, अब बहुत सारे ऐसे टूर्नामेंट्स होते हैं दैट आई हैव टू स्किप बिकॉज आई कैन नॉट अफोर्ड द टिकट्स, आई कैन नॉट अफोर्ड कि मैं यूके में टूर्नामेंट खेल सकूं, या यूएस में टूर्नामेंट खेल सकूं, यूरोप साइड में जा सकूं, बिकॉज इट गेट्स रियली एक्सपेंसिव। तो दीज आर द अच्छा, फैक्टर्स, फेडरेशन कोई ऑफकोर्स सपोर्ट नहीं करती? फेडरेशन बहुत लिमिटेड टूर्नामेंट्स में भेजती है, जैसे उन्होंने साउथ एशियन गेम्स हो गया, एशियन गेम्स हो गया, कॉमनवेल्थ गेम्स हो गया, आई ऑल्सो रिप्रेजेंटेड पाकिस्तान इन द कॉमनवेल्थ गेम्स सेल इन ऑस्ट्रेलिया। सो फेडरेशन हमें वहां भेजती है, जो बाकी टूर्नामेंट्स होते हैं जिससे आप इंटरनेशनल रैंकिंग हासिल कर सकते हो, पॉइंट्स हासिल कर सकते हो, तो फेडरेशन के लिए भी बहुत टफ हो जाता है बिकॉज फंड्स की बेसिकली कमी होती है। तो ये सारी चीजें हमें देखनी पड़ती है, एंड ऑफ कोर्स मैं अपनी ट्रेनिंग खुद मैनेज करती हूँ अलॉन्ग विद माई कोचेस। सो वो ट्रेनिंग डिवाइस करना, कोचेस के साथ बैठना, कोचेस के साथ प्लान आउट करना, एक स्ट्रक्चर बनाना, डेफिनेटली बहुत ज्यादा हर्डल्स आ जाती हैं। तो मैं समझती हूँ कि बी कंपेयर टू इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स बहुत सारी हम बहुत ज्यादा थोड़े बहुत पीछे हो जाते हैं। जैसे मैंने आपको डॉक्टर
डॉक्टर्स का बताया, जैसे मैंने तो बहुत बिल्कुल सारी इंजरीज भी आ जाती हैं जो प्लेयर की लाइफ में होती है. अब कुछ इंजरीज ऐसी होती हैं जो कि बिल्कुल कम टाइम लगाएंगी, यू नो, इफ वी हैव प्रॉपर कॉम्पिटेंट रिकवरी टीम, यू नो. एंड कुछ चीजें बहुत यहाँ पर बहुत ज्यादा टाइम लगा लेती हैं. एंड ऑफ कोर्स एडवांसमेंट्स जो है बहुत ज्यादा इंटरनेशनल, अगर आप देखें, वहां पर आई भी होती है. आई रियली होप कि कुछ टेक्निक्स, कुछ चीजें यहाँ पर भी पाकिस्तान में भी आ सकें जो हमारे लिए आसानियां कर सकें. तो ये कोचेस आपके अपने स्कोप्ड आउट होते हैं या फेडरेशन प्रोवाइड करती है कोचेस? नहीं, ये मेरे अपने प्राइवेट हैं. वाओ या वाओ आई हैव टू कोचेस, सर जावेद इकबाल एंड सर इफ्तार, एंड आई हैव बीन विद देम फॉर क्वाइट अ व्हाइल नाउ. एंड अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम क्वाइट सैटिस्फाइड विद देयर डेडिकेशन. एंड जितना भी उनसे हो सकता है इन देयर बेस्ट कैपेसिटी, यू नो, सर इफ्तार हैज ऑलवेज बीन देयर फॉर मी एंड ट्रेन मी. एंड या अच्छा, मजा सरप्राइजेस भी कि आप पिक एंड चूज कर रही हैं रैंकिंग टूर्नामेंट्स बिकॉज ऑफ फाइनेंसिस, बिकॉज ऑफ स्पॉन्सरशिप, लैक ऑफ दैट, राइट? उसके बावजूद यू हैव क्रैक 200 रैंकिंग। आई कैन ओनली इमेजिन कि अगर आपको हर प्रॉपर सपोर्ट मिले, हाउ फार कैन यू और वुमेन इन स्पोर्ट्स इन पाकिस्तान और फीमेल प्लेयर्स कैन गो? मैं खाली आपकी एग्जाम्पल लेके चलूँ। It's really ironic. You know, I was at one point I was 180 and I was cracking into 150 in women's singles, but I could not play that tournament because मेरे पास funds खत्म हो चुके थे. This was अनबिलीवेबल। in 2017, जब मेरे पास, and that was a very demotivating factor for me. And मैंने बहुत सोचा, एंड आई वाज सो डीमोटिवेटेड. मैंने बोला बस अब इंटरनेशनल नहीं खेलूंगी, दिस इज नॉट द वे इट शुड गो. मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ, एंड देन यू नो, मैं जब आ सकती हूँ, अच्छी रैंकिंग में आ सकती थी, सो आई हैड टू गिव अप ऑन दैट टूर्नामेंट. सो डेफिनेटली डीमोटिवेट हुई. लेकिन कहते हैं ना कि गिरते हो फिर आप उठते हो, फिर आप गिरते हो फिर आप उठते हो. सो मैं जितनी दफा गिरती हूँ उससे ज्यादा दफा मैं उठती हूँ. सो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हैज गिवन मी दैट विल पावर कि मैं, आई शुड कीप ऑन गोइंग एंड आई शुड कीप ऑन फाइटिंग. और इंशाल्लाह एक ना एक दिन, यू नो, आई विल क्रैक इनटू इंशाल्लाह अ गुड इंशाल्लाह। रैंकिंग. एंड अल्हम्दुलिल्लाह वुमेन्स डबल्स में आई एम नाउ इन द वर्ल्ड, आई एम 147. और वो और ज्यादा रैंकिंग हमारी अच्छी हो जानी थी अगर ये बेसिकली कोविड-19 की वजह से बहुत ज्यादा एक फॉल्ट आ गया था एंड बिल्कुल बिल्कुल, इंटरनेशनल फ्रीज कर दिया था कॉम्पिटिशन. ना, आई थिंक उन्होंने फ्रीज कर दी थी रैंकिंग, राइट? दैट्स व्हाट आई हर्ड। अच्छा, कभी कभी हम लोग सोचते हैं हमारे प्लेयर्स इतने लो रैंक्ड हैं, अगर मैं बैडमिंटन की बात कर रहा हूँ, तो वो अब मुझे समझ में आने लगा है एज अ यू नो एविड फॉलोअर बैडमिंटन, कि वो रैंकिंग की रीजन ये नहीं है कि हमारे प्लेयर्स की टैलेंट में कमी है। आई थिंक रैंकिंग की रीजन ये भी कि हमारे प्लेयर्स वो टूर्नामेंट ही नहीं खेल पाते जिनमें रैंकिंग मिलती है। अब यू वुड यू अग्री, राइट? Yeah, I तो agree because we need international exposure, we need international trainings as well. So that's where we are lacking. तो अब मेरा आपसे सवाल है, कितना टैलेंट है पाकिस्तान में बैडमिंटन का? यू सी इट प्रिटी मच ऑन डेली बेसिस, सो क्लोज, आपको नजर आ पाकिस्तान जाते प्लेयर। में, you फ्यूचर know, कैसा है पाकिस्तान में? मैं फखर से कहती हूँ बहुत टैलेंट है, बहुत टैलेंट है. हम जूनियर्स को देखो, अगर अगर हम देखते हैं तो अभी Under-21 की टीम हमारी इंडिया को बीट करके आई थिंक गोल्ड मेडल जीत कर आई है इन मेंस डबल्स, यू नो. सो दिस वाज Under-21 एंड इट इज सो सैड वाह, दैट मीडिया ने इतना कोई कवरेज नहीं। प्रमोट नहीं किया, यू नो. इट वाज समथिंग सो बिग फॉर मी. आई वाज सो हैप्पी दैट, यू नो, हमारी Under-21 की टीम जो है उन्होंने इंडिया को हरा दिया. देयर वाज अ लॉट ऑफ क्रिटिसिज्म हियर एंड देयर, बट मैं बहुत ज्यादा खुश थी. और इसी तरीके से हमारे जितने भी जूनियर्स हैं, हमारी जो लड़कियां लड़के जो हैं, काफी उनमें टैलेंट है. लेकिन अगेन बात वहीं पर ही आ जाती है, इंटरनेशनल एक्सपोजर, इंटरनेशनल ट्रेनिंग्स. बिकॉज जितना हम लोग इंटरनेशनल प्लेयर्स के साथ खेलेंगे, हम उनके स्ट्रोक्स मैच कर सकेंगे, हम उनकी एक बिल्कुल आइडियोलॉजी मैच कर सकेंगे. एंड जैसे हम क्रिकेट को देखते हैं, कितने हाँ बिल्कुल टूर्नामेंट्स होते हैं, कितने मैचेस हो रहे होते हैं एशिया कप, तो T20, एंड कितने फॉर्मेट्स में उनकी गेम हो रही होती है. सो बिल्कुल उनको कितना एक्सपोजर मिलता है, कितने प्लेयर्स के साथ, अलग अलग प्लेयर्स के साथ खेलने को मिलता है. मैं क्रिकेट की इसलिए एग्जाम्पल दे रही हूँ बिकॉज पाकिस्तान में ज्यादातर क्रिकेट को ही तरजीह दी जाती है. ज्यादा बिल्कुल स्पॉन्सरशिप, ज्यादा इन्वेस्टमेंट जो बिल्कुल है वो क्रिकेट की तरफ होती है. सो बिल्कुल इसीलिए मैं क्रिकेट का ही एग्जाम्पल दे रही हूँ. बट आई रियली होप कि हमारी जो इंडिविजुअल स्पोर्ट्स हैं, जैसे बैडमिंटन हो गया, स्क्वाश हो गया, टेबल टेनिस हो गया,
उसमें भी इतना इन्वेस्ट किया जाए सो दैट हमारी जितने भी हम प्लेयर्स हैं, हम एक जो टीम है और जूनियर्स हैं, वो आए और उभरे और पाकिस्तान का नाम रोशन हो सके। अच्छा देखिए, हम क्रिकेट, अभी आपने मुझे बड़ा दुख भी हुआ, अच्छा भी लगा, दुख भी हुआ कि डबल्स की चैंपियनशिप को इतनी जूनियर का जीत कर आए हैं और कहीं कोई नाम नहीं हुआ, ठीक है। आपका कोई मुझे ऐसा इंटरव्यू नहीं मिला 2010 का या 2019 का, जो ब्रॉन्ज जीतने के बाद साउथ एशियन गेम, लेकिन कहीं नहीं मिला मुझे कुछ कि जिसको हाईलाइट किया जाए। हमारे क्रिकेटर्स छींक मार देते हैं, चार चैनल्स पे न्यूज़ आ जाती है, ठीक है, रियलिटी है ये, बस सच कह रहा हूँ। छींक मार दी, बुखार है, चलो जी आज खेल नहीं सकते, ठीक है। हमारा नेशनल चैंपियन में जो बैडमिंटन के हमारे लास्ट ईयर, वो उनको बुखार हो गया, वो नहीं खेल पाए, वो किसी को पता ही किसी नहीं को कुछ चला, ठीक पता नहीं, है, किसी को किसी कुछ को कुछ पता नहीं आइडिया चला। नहीं। तो ये बड़ा यतीमों वाला सलूक तमाम स्पोर्ट्स के साथ करते हैं हम लोग, खुद करते हैं, मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी, पाकिस्तान की गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबकी। अच्छा, उसके बावजूद रियल हीरोज क्रिकेटर्स को हम कहते हैं, लेकिन रियल हीरोज आप लोग हैं जो स्पोर्ट्स को जगा के, आपने कहा ना पैशन है आपका, पैशन की वजह से वहां बैठे हुए। और एक जमाने में अगर आप याद करें, हमारे पास स्क्वॉश का वर्ल्ड कप था, चैंपियनशिप थी, हम चैंपियन थे, स्नूकर अग्रीड के थे, बैडमिंटन में हम नंबर टू थे, चेस में, ब्रिज, कार्ड्स का गेम है ब्रिज, उसके हम यू नो ऑलमोस्ट चैंपियन रह चुके हैं, नाम था हमारा। टेनिस में हम बड़े आगे, याद ही नहीं रखा हमने, क्रिकेट क्रिकेट क्रिकेट, इनफैक्ट हॉकी को तो स्नूकर पूछे में नहीं। मोहम्मद आसिफ है हमारे पास जो कि बहुत जी बड़ा नाम बिल्कुल, है। आईबीएस के वर्ल्ड चैंपियन रह चुके हैं वो कराटे में वी हैव सादी वो अब्बास, चले वी गए। हैव हाँ जारा, सो वी हैव सो मेनी प्लेयर्स दैट यू बिल्कुल, नो वी हैव एसाम इन टेनिस, सो देयर आर मेनी ऐसा हम प्लेयर्स दैट वी आर प्राउड ऑफ यू नो, बिल्कुल, सो लेकिन सुनने में नहीं आता, इंशाल्लाह मीडिया कवरेज नजर नहीं आती, ये क्यों है आपकी है ये? कभी कभी होता है फीलिंग कि यार ये क्या क्या कर दिया मैंने, क्रिकेट ही खेल लेती, अल्लाह कभी ताला ने फीलिंग। यहाँ पर इज्जत रखनी थी, इज्जत देनी थी मुझे, इतना फेम देना था, सो आई हैव नो कंप्लेंट्स। जितना मिल रहा है अल्लाह ताला का, मैं अल्लाह ताला की मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। और क्या पता क्रिकेट में अगर होती, इट्स अ टीम गेम, मैं पॉलिटिक्स का शिकार हो जाती, मैं यू हाँ नो इतनी सारी क्रिकेट में भी आई एम श्योर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं, सो अल्लाह का शुक्र है, आई एम हैप्पी विद वेयर आई एम इन द वे आई एम ट्रेनिंग, सो लेट्स सी हाउ इट गोज। आइए बताएं, वेयर डू वी सी पलमशा फ्रॉम हियर? द वे आई एम ट्रेनिंग, द वे आई हैव सेट अप माय गोल्स, माय प्लान्स, आई सी माय सेल्फ इन द टॉप 100s इंशाल्लाह ताला, आप सबकी दुआओं के साथ, अपने पेरेंट्स की दुआओं इंशाल्लाह, के साथ, आई सी माय सेल्फ इन टॉप 100 इंशाल्लाह इन वुमेन सिंगल्स एंड वुमेन डबल्स बोथ। मेरी बहुत मेहनत होगी एंड मैं बहुत मेहनत कर भी रही हूँ, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, एंड बस ये तसलसल जारी रहे। और आफ्टर डेफिनेटली द COVID-19, ये जो पैंडेमिक है, बहुत सारे टूर्नामेंट्स हॉल्ट के आ गए, सो डेफिनेटली जैसे ही कैलेंडर मेरा बनेगा वापस से, सो आई सी माय सेल्फ प्लेइंग दोज इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स एंड विनिंग मोर लॉरल्स फॉर माय कंट्री, एंड अल्लाह ताला बस हिम्मत दे, और मेहनत मेरी है, मेरी कोचिज की मेहनत है, अल्लाह ताला का साथ है और माँ बाप की। तो जाते जाते कोई मैसेज हमारे जो व्यूअर्स हैं नॉर्थ अमेरिका, कनाडा में, यूएस में, बहुत पाकिस्तानी हमारे शो देखते हैं, उनको कोई मैसेज स्पोर्ट्स के हिसाब से जो आपने पिक किया, बैडमिंटन के हिसाब से या इन जनरल? मेरा ये मैसेज होगा सब लोगों को दैट आप जो भी फील्ड चुनो, चाहे वो स्पोर्ट्स की फील्ड हो, चाहे वो बिजनेस की फील्ड हो, चाहे कोई भी फील्ड आप चुनो, एक तो पहले आप वो फील्ड लो जिसमें आपका दिल लगे, यू नो आप कभी भी वो काम ना करो कि आपको अगर ऑफिस भी जाना हो आप एक बुरे मूड में जा रहे हो, या आपको अगर कोई अपनी गेम भी खेलनी हो आप बुरे मूड में खेलो, आप जो भी करो दिल से करो, बी ऑनेस्ट योर सेल्फ, एंड जब आप सोने लगो ना आप खुशी से, मतलब एक होता है ना एक सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए, यस टुडे वाज अ प्रोडक्टिव डे, आई मेड द मोस्ट आउट ऑफ इट, एंड वन मेरी सिर्फ ये एक मैं ये हमेशा कहती हूँ कि इवन अगर मैं कभी कोई टूर्नामेंट हार भी जाऊँ, कोई मैच भी हार जाऊँ, यू नो ऐसा ऐसे बहुत सारे टाइम्स आते हैं जब इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन जैसे आ जाते हैं, मैं कहती हूँ देयर इज लाइट एट द एंड ऑफ एवरी टनल, मेरी मेहनत जाया नहीं हुई, अगर यहाँ नहीं तो फिर कहीं ना कहीं मुझे इसका फल जरूर मिलेगा, कहीं ना कहीं इसका मुझे रिजल्ट जरूर मिलेगा, सो आई एम फुल ऑफ होप, यू नो मेरी भी लाइफ में बहुत ज्यादा हर्डल्स आई हैं, इट वाज नेवर अ स्ट्रेट पाथ,
बात हुई या मुझे कोई सिलेबस स्कूल में कुछ नहीं मिला, मैंने बहुत जद्दोजहद की है अपना ये अपनी चीजें हासिल करने के लिए बहुत ज्यादा, तो द रोड इज बम्पी बट इन द एंड आप डटे रहो, स्टे डेडिकेटेड, स्टे ट्रू टू योर सेल्फ एंड इनशाला यू विल बी सक्सेसफुल इन वट एवर फील्ड यू आर। और अपने मुल्क का नाम ऑलवेज ये हमेशा याद रखें कि अपने मुल्क का नाम पहले आता है और आपका नाम बाद में आता है। सो यू फाइट फॉर योर एब्सोल्युटली कंट्री एंड पाकिस्तान जिंदाबाद। बहुत, आई थिंक ये बहुत सीखने वाली बात है हमारे लिए भी कि जो कुछ करें पैशन से करें, दिल लगा के करें, मेहनत पूरी करें, कामयाबी तो अल्लाह के हाथ में। और वो जब जो बेशक चीज़ आपको मिलेगी है ना, आप ट्रायल्स में जाके सेलेक्ट होके सिंध की रिप्रेजेंट करके नेशनल चैंपियन बन सकती हैं, है ना। तो आई थिंक जब दिल साफ है, इंटेंशंस अच्छी हैं और मेहनत शामिल है, तो अल्लाह ताला कामयाबी खुद ही देता है। बहुत शुक्रिया पल्लव अल्हम्दुलिल्लाह, जी बहुत शुक्रिया जी। आपके शामिल होने का। मैं बता नहीं सकता आपको कि कितना ये आपके लिए शायद नॉर्मल सी बात हो कि आपके लिए करते हैं, लेकिन हमारे मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात है कि क्योंकि क्रिकेट जो है वो इतनी ज़्यादा हाईलाइट होती है, मैं कहता हूँ रियल हीरोज कहीं और बैठे हुए। और इस ऑनर टू बी इन योर शो एंड एब्सोल्युटली थैंक यू एब्सोल्युटली सो मच फॉर दिस। एग्जैक्टली। और इसके साथ खत्म करते हैं आज का।